शुरू करें। हेलो, आवाज आ रही है? सो स्क्रू थ्रेड्स और इसकी टर्मिनोलॉजीज और इसके फॉर्म्स हम डिस्कस कर चुके हैं। बोल्ट्स और स्क्रू थ्रेड में क्या डिफरेंस है, ये भी हम लास्ट क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। कितने टाइप्स के बोल्ट्स होते हैं, दिस आल्सो वी हैव डिस्कस। नाउ टुडे वी'ल डिस्कस कि व्हाट आर द स्ट्रेसेस व्हिच आर डेवलप्ड इन द स्क्रू फास्टनर्स। ठीक है, सो वी'ल कंसीडर डायरेक्ट लोडिंग केस फर्स्ट एंड देन वी'ल कंसीडर द एक्सेंट्रिक लोडिंग केसेस। सो अ सिंपल एनालिसिस इज देयर, ये बोल्ट जॉइंट इज नॉर्मली सब्जेक्टेड टू टेंसाइल फोर्स। ठीक है, सो फिगर दिस फिगर रिप्रेजेंट बोल्टेड जॉइंट। हियर दिस इज द बोल्ट एंड दिस इज अ नट। द हाइट ऑफ द नट इज एच। द बोल्ट इज सब्जेक्टेड टू अ टेंसाइल फोर्स पी। डीसी इज द कोर डायामीटर एंड डी इज द नॉमिनल डायामीटर ऑफ द बोल्ट। सो द क्रॉस सेक्शन एट द कोर डायामीटर इज द वीकेस्ट सेक्शन, देयरफॉर द स्ट्रेस विल बी मैक्सिमम हियर। सो एंड दैट स्ट्रेस इज गिवन बाय सिग्मा टी इज इक्वल टू पी अपॉन पाई बाय फोर डी सी स्क्वायर। एंड वी कैन डिटरमाइन द हाइट एच, दिस हाइट ऑफ द नट एच। दिस कैन बी डिटरमाइंड बाय इक्वेटिंग द स्ट्रेंथ ऑफ द बोल्ट इन टेंशन विद द स्ट्रेंथ इन द शियर। दैट इज विल कंसिडर दैट द जॉइंट इज इक्वली स्ट्रॉन्ग इन शियर एज वेल एज इन टेंशन। सो दिस प्रोसीजर इज बेस्ड ऑन द फॉलोइंग अजम्पशंस। द अजम्पशंस आर ईच टर्न ऑफ द थ्रेड इन कॉन्टेक्ट विद द नट सपोर्ट्स एन इक्वल अमाउंट ऑफ लोड। मीन्स द पिच पर पिच लेंथ जो मतलब जो उसका पिच है नट का या बोल्ट का कि टर्न लेगा ईच टर्न ऑफ द थ्रेड के लिए इन कॉन्टेक्ट में है विद द नट, वो दैट सपोर्ट्स एन इक्वल अमाउंट ऑफ लोड। देर इज नो स्ट्रेस कंसेंट्रेशन इन द थ्रेड्स। द यील्ड स्ट्रेंथ इन शियर इज इक्वल टू हाफ ऑफ द यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन। दैट इज यील्ड स्ट्रेंथ इन शियर इज हाफ ऑफ द यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन। एंड फेलियर ऑकर्स इन द थ्रेड्स ऑफ द बोल्ट एंड नॉट इन द थ्रेड्स ऑफ द नट। Means in the threads of the nut, there will not be any failure. The failure is occurring only in the case of threads in the nut, in the bolt. So we can find out that sigma T, which is the material ki, jo bolt ki hai, that will be the yield strength divided by factor of safety. So we working ya allowable permissible jo tensile stress hai, wo mil jayegi. So this is our equation number two. So the equation number one is this, sigma t is equal to p upon pi by 4 dc square, and this sigma t is nothing but the yield strength in tension divided by factor of safety. So is ko hum yahan par substitute kar dete hain. So we'll have p, the strength of bolt in the tension. So this will be the strength of the bolt in the tension, that is pi by 4 dc square into yield strength in tension upon the factor of safety. Now the threads of the bolt in contact with the nut are sheared at the core diameter. So the threads which are in contact with the nut and the thread of the bolt and the nut are in contact at the core diameter. Okay, so these are sheared. So the shear area is equal to pi d c into h. Pi dc means there is a ring. उस ring को यदि हम open करेंगे, say this is a ring, ये ring है. इस ring को हम यदि open करते हैं, तो we'll have this strip in which this distance is pi d and this distance is h height के बराबर. So pi dc into h, this will be the area, shear area. So the strength of the bolt in shear is then given by the that is the p is the strength in shear. So that is equal to area multiplied by the stress. So multiplied by the stress, this is the shear stress. So shear stress
we can write the shear stress in terms of the yield strength in shear. So that is the yield strength in shear upon factor of safety. It is multiplied by this area. So this yield strength in shear, we have used assumption. No? There is assumption that this yield strength in shear is to be half of the yield strength in tension. So this yield strength in tension divided by 2 into factor of safety. So this becomes our second equation. So one equation is this, and second equation is this. This is the strength in tension, and this is the strength in shear. So equating both this strength, so from equating we'll get this relation. Each the height of the nut should be minimum, this is 0.5 times the diameter of the core diameter of the thread. So it's a core diameter ke half ke barabar hona chahiye minimum, so that we can assume higher than this. So the value normally used is this. This is equal to 0.8 times d. This value is the most common value which is used for the core, the relation between the core diameter and the nominal diameter. So the core diameter and the nominal diameter relation is this. The core diameter is 0.8 times the d. That is the core diameter. Normally we take core diameter is 80% of the nominal diameter. So from this we can write this equation as dc is equal to 0.8 d. So h will become this, and in terms of nominal diameter, why in terms of the core diameter it is 0.5 times the core diameter. So therefore for standard coarse threads, so there are standard threads, so there are two series which are used. One is the coarse series of threads and another one is the fine series of threads. So the threads are equally strong in failure by shear and failure by tension. The threads are equally strong in shear and in tension if the height of the nut is approximately taken as 0.4 times the nominal diameter of the bolt. And in case of we have also seen the standards. We have hexagonal nut or hexagonal bolt ki baat ki thi, thread ki baat ki thi. So hexagonal nut ke case mein ya hexagonal bolt ke case mein jo thread hum lete hain, height that we take is 0.8 times the d. This height 0.8 times. While the requirement is that it should be minimum 0.4 times. So it is well above this limit. So hence the threads of the bolt in the standard nut will not fail by shear. So shear se failure nahi hoga standard nut mein jo hum hexagonal nut use karte hain. So rewriting this height of the standard nut, h is equal to 0.8 d. So this we call as equation number c. Now the design of the bolt consists of determination of correct size of the bolt. ठीक है, तो बोल्ट के डिजाइन करने का मतलब क्या है? बोल्ट के डिजाइन करेक्ट मतलब बोल्ट के डिजाइन करने का मतलब यह है कि वी हैव टू फाइंड आउट द कोर डायामीटर, दैट इज टू करेक्टली डिटरमाइन द कोर डायामीटर ऑफ द बोल्ट. ये जो हमने कपलिंग्स भी पढ़ी थी, उन कपलिंग्स के केस में भी वी हैव फाइंड आउट the core diameter, and from that core diameter we related it to the nominal diameter. Nominal diameter we find out here. Now the size of the bolt is given by the nominal diameter d and the pitch. Standard jo uska size ka specification hota hai bolt ka, wo us bolt ka specification hota hai ki nominal diameter kya hai aur us bolt ki pitch kya hai. Theek hai, in do se hum usko identify karte hain. So in design calculations, many times the core diameter DC is determined, while in case of designs we determine the core diameter while we specify the bolt in terms of nominal diameter and pitch of the thread.
नॉमिनल डायामीटर और पिच ऑफ द थ्रेड स्टैंडर्ड जो है वो इससे स्पेसिफाई करते हैं कि बोल्ट का साइज क्या है. तो इट इज स्पेसिफाइड इन टर्म्स ऑफ द नॉमिनल डायामीटर एंड द पिच. व्हाइल इन डिजाइन, है ना, जबकि हम डिजाइन में क्या करते हैं, हम डिजाइन में कैलकुलेट करते हैं कोर डायामीटर. सो इट इज नेसेसरी टू कन्वर्ट द कोर डायामीटर डीसी इनटू द नॉमिनल डायामीटर. ठीक है, सो इट इज वेरी नेसेसरी टू कन्वर्ट दिस कोर डायामीटर इनटू द नॉमिनल डायामीटर. सो देयर आर टू वेज ऑफ कन्वर्टिंग दिस कोर डायामीटर इनटू द नॉमिनल डायामीटर. द वन वे इज द रिलेशन वी यूज, डीसी इज इक्वल टू 0.8 टाइम्स डी. एक तो हम ये इस रिलेशन से निकाल लेते हैं. दूसरा इसके लिए देयर इज अ स्टैंडर्ड टेबल. सो देयर आर टू टेबल्स, वन इज फॉर द कोर्स थ्रेड एंड अनदर वन इज द फाइन थ्रेड. टेबल वन एंड टेबल टू है, दीज आर मींस टेबल वन एंड टेबल टू एज पर दिस. मतलब ये जो टेबल वन नाम दिया है ये इस लेक्चर के लिए, इस पीपीटी में जो है टेबल फर्स्ट आया है जो, इसलिए टेबल टू. अदरवाइज इन केस ऑफ टेबल्स यू रेफर द मशीन डिजाइन डेटा बुक. मशीन डिजाइन की जो डेटा बुक है हमारी, उस डेटा बुक में स्क्रू थ्रेड्स जो चैप्टर है उसमें जो भी टेबल नंबर है वो टेबल नंबर पे ही रिप्रेजेंट है. कोर्स थ्रेड के लिए, कोर्स के लिए कोर्स थ्रेड और फाइन थ्रेड के लिए, मैट्रिक थ्रेड की हम बात कर रहे हैं. ठीक है, सो वन वे इज डीसी इज इक्वल टू 0.8 टाइम्स डी. और दूसरा ही टेबल में से हम सर्च कर लेते हैं, तो टेबल में से हम सर्च कर लेते हैं तो हमें नॉमिनल डायामीटर और पिच ऑफ द थ्रेड मिल जाता है और स्पेसिफिकेशन क्या होगा बोल्ट का वो भी हमें मिल जाएगा. सो नोविंग द माइनर और द कोर डायामीटर, इसको माइनर डायामीटर भी कहते हैं डीसी को, द करस्पोंडिंग डेजिग्नेशन ऑफ द थ्रेड कैन बी ऑब्टेंड फ्रॉम दिस टेबल्स. तो उसका जो स्टैंडर्ड डेजिग्नेशन है, जो तरीका है थ्रेड का, वो हम इससे डिटरमाइन कर लेते हैं. हाउएवर when the tables for threads are not available, so jab tables available na ho to normally isko bhi hum as a thumb rule use karte hain, but there is another relation which is used as per the isometric screw thread. So that relation is dc is equal to d minus 1.22687 times p. ye wali relation, this is exact relation, this is exact relation, ye exact relation hai jisme ye p jo hai wo pitch hai और डी जो है वो नॉमिनल डायामीटर है और डी को डायामीटर है. तो इफ यदि हमें पिच नहीं मालूम है कि पिच क्या होगी थ्रेड की, तो उस केस में हम ये वाली रिलेशन यूज कर लेंगे, डीसी इज इक्वल टू 0.8 टाइम्स डी. दिस इज द क्वेश्चन. बट प्रेफरेंस शुड बी गिवन टू यूज वैल्यूज गिवन इन द टेबल्स. जो टेबल्स हैं इसके लिए हमें प्रिफरेंस पहला उसी को देना है. अगर टेबल अवेलेबल नहीं है, फॉर एग्जाम्पल वी डोंट हैव द डिजाइन डेटा बुक, तो डिजाइन डेटा बुक नहीं है तो वी कैन नॉट हैव टेबल, देन वी कैन यूज दिस रिलेशन डीसी इज इक्वल टू 0.8 टाइम्स, तब हम इसको यूज कर सकते हैं. सो टेबल क्या है, टेबल वन और टू, मतलब जो टेबल है स्क्रू थ्रेड के डेजिग्नेशन के लिए वो ये इस तरह से टेबल रहती है. सो दिस इज द बेसिक डायमेंशन फॉर आईएसओमेट्रिक स्क्रू थ्रेड्स जो की कोर्स सीरीज है. डेजिग्नेशन ये जो कॉलम है फर्स्ट वाला, ये डेजिग्नेशन रिप्रेजेंट करता है, दैट इज M4. नॉमिनल और मेजर डायामीटर जो है वो 4 mm का, पिच 0.70 mm की, और पिच डायामीटर जो है 3.545 का है, और माइनर डायामीटर जो है डीसी 3.141 और 3.24 की रेंज में है. और ये टेंसाइल स्ट्रेस का एरिया इतना होगा. ये टेबल इस तरह से, इसके अंदर ये कॉलम्स हैं. सो फॉर एग्जाम्पल कि हमने जो कोर डायामीटर डीसी था, डीसी की कुछ वैल्यू आई, से द वैल्यू इज समथिंग 4.68, ठीक है 4.68. तो इस टेबल में से हमें देखना है कि 4.68 से हायर वाली वैल्यू कौन सी है स्टैंडर्ड, क्योंकि 4.68 इज अवर कैलकुलेटेड वैल्यू. 4.68 mm डीसी ये हमारी कैलकुलेटेड वैल्यू है. तो जब भी हम टेबल में रेफर करेंगे तो इससे हायर वाली वैल्यू को हम देखेंगे. तो 4.68 से हायर कौन सी है, तो 4.68 से हायर वैल्यू ये 4.773, ये वाली वैल्यू, दिस इज द वैल्यू इस रेंज में. ठीक है, तो इस रेंज में हमने देखा कि ये रही, ये रहा, इस ये वाली वैल्यू है.
अब इसके करस्पॉन्डिंग आप देख लो कि बोल्ट का थ्रेड का डेजिग्नेशन क्या है या बोल्ट का डेजिग्नेशन क्या है. सो डेजिग्नेशन है M6. तो विल यूज हियर M6 बोल्ट. हम M6 साइज का बोल्ट यूज करेंगे. तो M6 साइज का बोल्ट यूज करेंगे, इसका क्या मतलब हुआ कि मैट्रिक थ्रेड है उस बोल्ट में जिसका नॉमिनल डायामीटर है 6 mm का और जिसकी पिच है 1 mm की. ये इसका मतलब होता है. सो ये दिस टेबल इज M8. सिमिलरली M8, M10, M12 के थ्रेड, M16 के, M20 का बोल्ट ले लो, M24 का, M30, M36, 48, 56, 64, 72, 80, 90, 100. ये इस तरह से टेबल है. ये कोर्स सीरीज के लिए. सो अ स्क्रू थ्रेड ऑफ कोर्स सीरीज का जो स्क्रू थ्रेड है उसको हम डेजिग्नेट करते हैं बाय द लेटर M. ये लेटर M फॉलोड बाय द वैल्यू ऑफ द नॉमिनल डायामीटर. कि नॉमिनल डायामीटर की वैल्यू क्या है, फॉर एग्जांपल M12. ठीक है. सो इन ड्राइंग या जिसको हम बोलेंगे तो बोले यार M12 का बोल्ट यूज कर लो. एंड दिस इज द टेबल टू. दिस इज फॉर द बेसिक डायमेंशंस एंड दैट फॉर आइसोमेट्रिक स्क्रू थ्रेड्स के लिए है और ये फाइन सीरीज के लिए दिया गया है. सो ये फाइन सीरीज. सो हियर इट इज डेजिग्नेटेड एज M6 क्रॉस X1, M6 बाय 0.75, M6 इनटू X इनटू 1.25, M8 X1. इस तरह से डेजिग्नेशन है इसका. मतलब लेटर M के साथ में यहाँ पर एक न्यूमेरिक डिजिट है, फिर एक X सिंबल है और फिर एक न्यूमेरिक डिजिट है. सो दिस मींस कि नॉमिनल डायामीटर 6, 8 या 10 का है या 12 का या 16 का, ये नॉमिनल डायमीटर. तो M के बाद में जो फर्स्ट वाला लेटर है या जो नंबर है लिखा हुआ, ये डिनोट करा, दिस डिनोट्स द नॉमिनल डायमीटर. और उसके बाद में जो X के बाद में यहाँ पे जो लिखा हुआ X के साइड में जो नंबर 1 है या 0.75 है या 1.25, दिस इज द पिच. ये पिच है mm में. ये पिच डायामीटर है और ये माइनर डायामीटर की रेंज है और ये टेंसाइल स्ट्रेस का एरिया. तो ये टेबल नंबर 2 है फाइन सीरीज के लिए. ये दिस इज द टेबल नंबर 2. तो हमें माइनर डायामीटर या कोर डायामीटर यदि हमने कैलकुलेट किया कि लेट इट इज कमिंग आउट 23 mm. ठीक है ना, 23 mm का आ रहा है. तो टेबल, इस टेबल में देखें कि 23 mm डायामीटर कहाँ है. सो 23 mm डायामीटर जो है वो 23 mm डायामीटर मतलब यहाँ पर आएगा क्योंकि हमारी कैलकुलेटेड वैल्यू 23 है. तो उससे हायर वाली वैल्यू हमें देखेंगे यहाँ पर इस टेबल में. तो हायर वाली वैल्यू यार 26.319 इस रेंज में. तो इसके करस्पॉन्डिंग अब देखो पिच क्या होगी थ्रेड की और नॉमिनल डायामीटर क्या होगा. तो दिस इज द पिच एंड दिस इज द नॉमिनल डायामीटर. तो हम थ्रेड को स्पेसिफाई कैसे करेंगे, ये हम थ्रेड को डेजिग्नेट करेंगे कि यू हैव टू यूज अ थ्रेड ऑफ M30x3. ये डेजिग्नेशन है इसका. सो अ स्क्रू थ्रेड ऑफ फाइन सीरीज इज स्पेसिफाइड बाय द लेटर M फॉलोड बाय द वैल्यू ऑफ द नॉमिनल डायामीटर एंड द पिच इन mm एंड सेपरेटेड बाय द सिंबल X. सो दिस फॉर एग्जांपल M12x125 मींस 12 mm नॉमिनल डायामीटर है और 1.25 की पिच है इसकी. ठीक है. सो दिस इज हाउ वी हैव टू डिटरमाइन द डायामीटर ऑफ द बोल्ट थ्रेड. ठीक है. सो विल व्हेन वी कैलकुलेट द कोर डायामीटर, तो हम उसको कोर डायामीटर को नॉमिनल डायामीटर में कन्वर्ट करेंगे यूजिंग द टेबल्स. जो कोर सीरीज का टेबल है और फाइन सीरीज का जो टेबल है उससे हम डिटरमाइन करेंगे. ठीक है. तो इट्स द बोल्टेड जॉइंट्स जो डायरेक्ट लोडिंग होती है, नॉर्मली जो लोडिंग होती है उनकी टेंसाइल स्ट्रेस ही होती है.
शेयर स्ट्रेस को हम ये कंसिडर करते हैं कि टेंसाइल स्ट्रेस और शेयर स्ट्रेस में इक्वली स्ट्रांग है वहां पर, तो उसके लिए हाइट निकाल लेते हैं नट की कितनी रहेगी, ठीक है। नाउ मटेरियल्स एंड मैन्युफैक्चर, जो स्क्रू फास्टनर्स हैं इनके मटेरियल्स क्या होते हैं और उसको कैसे मैन्युफैक्चर करते हैं। सो जो लाइटली लोडेड स्मॉल बोल्ट्स हैं या स्टड्स हैं और नट्स हैं, ये फ्री कटिंग स्टील से बनाते हैं। हाई स्ट्रेंथ बोल्ट्स ऑफन फेल इन फटीग, दे आर मेड ऑफ प्लेन कार्बन स्टील्स जैसे 40C8 या 45C8 और अलॉय स्टील्स 35 MN6, M03, 40CR4 या M02, 40NI14 और 40NI10CR3, MO6. But stainless steel is used for threaded fasteners where corrosion resistance is required. The head of the bolt or screw is made by the upsetting process. Head a bolt ka ya screw ka wo upsetting process se banate hain. So this is done on automatic forging machines. So automatic forging machines are there which are used, which gives finished shape with practically no scrape. The head is cold formed for diameters up to 20 mm तक के diameters के लिए वो cold form कर लेते हैं, उसकी hot forming नहीं करते, cold form से बना लेते हैं। And for larger diameters, hot forming employ करते हैं। So there are two methods for making the threads. एक होता है thread cutting, thread को cut करना, and दूसरी thread rolling process. Thread cutting is done on automatic machines. स्क्रू मशीन्स, इन मशीन्स पर होता है ये थ्रेड कटिंग। और इन द थ्रेड रोलिंग मेथड, थ्रेड्स आर फॉर्म्ड बाय रोलिंग द बार स्टॉक बिटवीन डाइज व्हिच डिप्रेस पार्ट ऑफ द मटेरियल टू फॉर्म द रूट ऑफ द थ्रेड एंड व्हिच फोर्स द रिमेनिंग मटेरियल अप द टॉप टू फॉर्म द क्रेस्ट ऑफ द थ्रेड्स। मींस इट्स अ डाइज आर यूज्ड, थ्रेड डाइज, जैसे एक डाई रहती है उसमें से आप पाइप पास करो एंड यू टर्न द डाई, डाई को जो है वो रोल प्रेस करो उसको, तो थ्रेड्स जो है वो फॉर्म होते हैं बार के ऊपर पाइप। सो देयरफॉर द आउटसाइड डायामीटर ऑफ द थ्रेड इज मोर देन द बार स्टॉक ऑन विच इट वॉज रोल्ड। थ्रेड रोलिंग इज अ सुपीरियर मेथड ऑफ मेकिंग थ्रेड्स। थ्रेड रोलिंग जो है मीन्स जो डाई से टेप डाई जो रहती है, डाई से जो बनाते हैं थ्रेड, वो इज अ सुपीरियर मेथड देन द स्क्रू मशीन्स मेथड। नाउ दिस इज अ प्रॉब्लम, अ सिंपल प्रॉब्लम इज दैट, बहुत सिंपल सा प्रॉब्लम, डायरेक्टली फार्मूला बेस्ड प्रॉब्लम्स होते हैं इसके, ठीक है। सो नोटेड डाउन फॉर द प्रॉब्लम, रीड करता हूं मैं कि एन इलेक्ट्रिक मोटर व्हिच इज वेइंग 10 kN इज लिफ्टेड by means of an eye bolt. So this figure shows eye bolt. यहाँ से जब इसको lift कर रहे हैं eye bolt को, तो ये जो force लगा रहे हैं, that is 10 kN का lift कर रहे हैं। तो यहाँ से 10 kN का the eye bolt is screwed in the frame of the motor. एक motor में ये fix है और the eye bolt has coarse threads. It is made of plain carbon steel, 30C8 का बना हुआ है, जिसके लिए टेंशन में यील्ड डिस्टेंस 400 N/mm², फैक्टर ऑफ सेफ्टी 6 mm। सो नाउ डिटरमाइन द साइज ऑफ द बोल्ट, तो बोल्ट का साइज डिटरमाइन करना। सो गिवन, सिंपल है प्रॉब्लम, यू राइट इट डाउन कि गिवन क्या है, पी दैट इज द 10 kN और इट इज 10,000 N, ठीक है। और सिग्मा टी अलाबल जो मटेरियल की है, सो दैट इज द यील्ड डिस्टेंस डिवाइडेड बाय फैक्टर ऑफ सेफ्टी। सो यील्ड डिस्टेंस इज 400 एंड फैक्टर ऑफ सेफ्टी 6 N/mm², तो कितनी हो जाएगी ये, 66.67 न्यूटन पर mm². चेक करो, मुझे बताओ कैलकुलेशन के से कि करेक्ट है कि नहीं। दिस इज यस सर, ठीक है, ओके। नाउ दिस सिग्मा टी
is equal to pi by 4 p upon pi by 4 dc square. ये रिलेशन है ना. सो फाइंड आउट डीसी फ्रॉम दिस रिलेशन. डीसी निकाल के बताओ मुझे कितना आ रहा है. कैलकुलेटर इज नीडेड. सर 13.81. एक मिनट क्रॉस चेक करो भैया इसको जो वैल्यूज इन्हों के लिए. सर 819 आ रहा है तो हाँ अपन उसको 82 ले लेंगे. 819 आ रहा है. यू वी कैन टेक इट 8.2. 13.82 mm ये आया हमारा कोड डायमीटर. अब क्या करना है. दिस इज आवर कैलकुलेटेड वैल्यू कि हमें वो थ्रेड यूज करना है जिसका कोर डायमीटर इतना हो. तो अब यहां पर हमें स्टैंडर्ड डेजिग्नेशन क्या होगा थ्रेड का, ठीक है, वो स्पेसिफाई करना है. तो टेबल देख लेते हैं. टेबल में से देख के बताओ मुझे क्या होगा. और सीरीज देखें या फाइन सीरीज देखें. सो हियर द आई बोल्ट हैज कोर्स थ्रेड्स, ठीक है, यहां स्पेसिफाई किया हुआ है कि कोर्स थ्रेड है. तो कोर्स थ्रेड वाला टेबल हम व्यू कर लेते हैं. ये रहा कोर्स थ्रेड, कोर्स सीरीज, ठीक है. अब इसमें कितना आया हमारा 13.82. तो 13.82 से ग्रेटर वाला डीसी देखो. इस रेंज में आ रहा है सर M16, है ना, ये वाली इसमें आ रहा है, यहां पर आ रहा है. हमारा जो डीसी है वो इस रेंज में लाए कर रहा है. इस रेंज में लाए कर रहा है तो उसका देखो करेस्पोंडिंग कितनी पिच होगी और कितना नॉमिनल डायमीटर होगा. सो द पिच ऑफ द थ्रेड विल बी 2 mm और नॉमिनल डायमीटर 16 mm का होगा. तो हम क्या डेजिग्नेट करेंगे कि विल यूज हियर M16 थ्रेड. M16 थ्रेड यूज करेंगे, ठीक है. दिस इज ओके. So here we'll use M16. So this size of the bolt we will use here. ठीक है, ये जो threads हम ये जो बनाएंगे ये यहाँ पर M16, जिसका pitch कितना था इसका 10 mm? 2 mm. 2 mm pitch, yes. तो ये M16 और pitch 2 mm, ठीक है. सो दिस इज प्रॉब्लम वन. नाउ अनदर प्रॉब्लम. सो दिस इज अनदर प्रॉब्लम. डिटरमाइन द साइज ऑफ द बोल्ट्स इफ पी इज इक्वल टू 5 किलो न्यूटन. सिंपल प्रॉब्लम. प्लेन कार्बन स्टील का है, यील्ड स्ट्रेंथ दे रखी है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी 5 दिया हुआ है. टू फाइंड आउट द सिग्मा टी, सेम जैसा प्रॉब्लम अभी किया वैसे ही प्रॉब्लम होगा. ये भी 5000 न्यूटन का लोड है,
और यहाँ पे सिग्मा टी एस वाई टी बाय एफ ओ एस हो जाएगा, सो 400 बाय 5, सो दैट विल बी 80 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर. और टाउ निकालने हैं दी. नाउ हियर टेंसाइल स्ट्रेस और शियर स्ट्रेस, लोडिंग किस तरह की है? तो शियर स्ट्रेस भी हम निकाल सकते हैं. So that will be half of this 40 newton per mm square. फटाफट करके बताओ कितना आ रहा है. सिंपल है, निकाल के बताओ उसको. सर 12.62 mm. कितना? 12 पॉइंट. सर 12.62. अच्छा, ना जो बोल्ट पे लोडिंग है वो टेंसाइल है या शियर है? अरेंजमेंट से पहले तो ये देख के बताओ. सर शियर. शियर है ना, ठीक है. द लोडिंग इज शियर लोडिंग है. और दो बोल्ट है, so the area will be 2 into pi by 4. क्या होगा? DC square और D square? Shank portion पर जो है वो shear होगा जो बाहर. So here in case of this we'll consider it as a कि जो shear stress हो रही है वो जो अब बाहर वाला जो नॉन थ्रेडेड पोर्शन है वहां पर होना चाहिए. इस पर आवर अजम्पशन. सो फॉर दिस सो इट विल बी 5/4 डी स्क्वायर. दिस विल बी द एरिया अंडर शियर. सो इसकी स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी? टाउ इनटू एरिया. सो टाउ इज 40 इनटू 5/4 इनटू डी स्क्वायर. So that is equal to 10 into pi d square, or d square is equal to p upon 10 pi, ठीक है? या d is equal to p upon 10 pi का under root. Find out d. कितना आ रहा है? और यदि आपने यहाँ dc भी कर लिया तो no problem. For safe design it will be okay. कोई issue नहीं. Because that will give us the minimum diameter, ठीक है ना? इससे कम नहीं होना चाहिए. That is. So कितना आ रहा है? If you consider here as a DC,
और नॉमिनल यदि यहाँ पे कंसिडर किया तो डायरेक्टली नॉमिनल डायमीटर मिल जाएगा डी यूजिंग दिस रिलेशन. सो जस्ट टेल मी द वैल्यू. So 79.56 कोर और नॉमिनल सर डी करके किया है ये डी ना. यस सर. कितना 17. 79.58 79. एक मिनट में चेक कर लेता हूँ. ज्यादा नहीं आ रहा है जिस चेक करो. 79 इज टू मच यार 5 किलो न्यूटन लोड के लिए. ऐसा तो नहीं 7.9 आ रहा हूं. सर 8.92 मैंने रूट नहीं लिया था. कितना आ रहा है सर 8.92 है मैम. 8.92 ठीक है. सो 8.92 mm है ना. यदि नॉमिनल डायमीटर है 8.92 mm है ये वाला डी तो साइज इसका डेजिग्नेशन कौन सा थ्रेड यूज करेंगे. सो इससे हायर वाली नॉमिनल डायमीटर वैल्यू देखो स्टैंडर्ड टेबल में. कोर सीरीज कौन सी है सर. 12 10 है ना सर. टोमेटो 8.3 आ रहा है. एमेट है उसके बाद में 10 एमएम है. हमारा क्या वैल्यू आई है 8.92 9 एमएम. सो उससे हायर वैल्यू जो है इट्स M10 ठीक है. सो ये वाला साइज हमारा होगा. विल यूज दिस ठीक है. In this way, we'll find out the size of the thread or the bolt or the nut, jo thread hai, uske size. Theek hai? So these are the two problems. In the next class, we'll discuss the procedure for eccentrically loaded bolted joints. Ki isko hum kaise design karenge? What will be the design procedure? How will we determine the dimensions? जो थ्रेड का साइज है या बोल्ट का साइज या जो है वो हम कैसे डिटरमाइन करेंगे एक्सेंट्रिकली लोडेड के केस में. सो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे. दैट्स ऑल फॉर टुडे. ठीक है. कोई डाउट किसी को. सर any doubt sir हाँ